दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Vivo Y21 मोबाइल का लाउड स्पीकर किस तरह तब्दील करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले आपने इसका बैक कवर खोलना है। बैक कवर खोलने का तरीका आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। उस लिंक पर क्लिक करके वीडियो देखें तो बिल्कुल इस तरह इसका बैक कवर खोल ले। बैक कवर खोलने के बाद इसका कैमरा ग्लास हटा दे। कैमरा ग्लास हटाने के बाद इसके सारे पेज खोल ले, एक भी पेज बाकी नहीं रहना चाहिए। पेज खोलने के बाद इसका सिम ट्रे निकाल ले। सिम ट्रे निकालने के बाद इसी सिम वाली जगह पर नाखून या चिमटी या ओपनर वगैरह को साथ ही तो यहाँ से आपको रास्ता आसानी से मिल जाएगा और आपकी ये बैक बॉडी आसानी से खुल जाएगी। तो ये खोलने के बाद इसको खींचना नहीं है क्योंकि इसका जो फिंगर है इसका रिबन का जैक मेन बोर्ड पे लगा होता है। तो उसका ये स्टील कवर हटा कर इसका ये जैक निकाल दे और उसको एक साइड पर रख दे। दोस्तों सबसे पहले आपने इसकी बैटरी को डिस्कनेक्ट कर देना। उसके बाद इसका ये नीचे जो ब्लैक कलर का कवर है इसी में आपका लाउड स्पीकर होता है, तो इसको बाहर निकाल दे। इस पर अगर पेच वगैरह हो तो उसको खोल दे और उसके बाद इसको बाहर निकाले। तो दोस्तों ये इसका आपका ये लाउड स्पीकर वाला कवर है। अब इसमें दूसरा नया लाउड स्पीकर कवर लगा ले। ये आपको बाज़ार से आसानी से मिल जाएगा। कवर लगाने के बाद दोबारा वही बैक बॉडी ले ले और इसका जो फिंगर है इसका जैक लगा ले और उस पर स्टील वाला कवर रख दे। और इस पर ये बैक बॉडी सीधा रखकर साइडों से थोड़ा सा जोर दे तो ये खुद ब खुद फिट हो जाएगी। ज़्यादा जोर देने की ज़रूरत नहीं है। और अब इस पर पेच लगा ले। तो दोस्तों इस पर आपने वही पेच लगाने हैं जो पेच आपने इससे उतारे थे। दूसरे पेच नहीं लगाओगे क्योंकि अगर आपने इस पर बड़े पेच लगा दिए तो ये नीचे स्क्रीन में चले जाएंगे और आपकी स्क्रीन को तोड़ देंगे। पेच लगाने के बाद इस पर बैक कवर लगा ले। तो बैक कवर लगाने का तरीका आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। उस लिंक पर क्लिक करके वीडियो देख लो, बिल्कुल इस तरह इसका बैक कवर लगा ले।